고민이 생겼니? 초등학교 영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이. अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और अब मुझे रियलाइज़ हो रहा है कि मैंने जूते जो है वो डिफरेंट पहने हुए हैं, बट इनको जो है अभी चेंज करते हैं। बट पहले अपना इंट्रो दे लें कि इंट्रो जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है ना। तो सबसे पहले हम अपना इंट्रो देंगे ताकि हम जो है व्लॉग की आगे स्टार्ट कर सकें और आप लोगों को है जो लाइफ रूटीन न्यू है, आप लोगों के साथ अपनी लाइफ रूटीन शेयर कर सकें। तो दरअसल हम लेट उठे थे ना, तो हमें नाश्ता शाश्ता जो है ना वो हम सब ने जो है कर लिया हुआ था। अब मैं आपको जस्ट दिखाऊंगी कि हमने दोपहर में क्या बनाया था। तो वो हमने मज़ेदार सी भिंडी गोश्त बनाई थी एंड दिस इज़ माय फेवरेट सालन, यानी भिंडी और गोश्त। पर जाएंगे क्योंकि हमें थोड़ा सा काम है, तो वो पहले देखेंगे जाकर। रूम से जो है कुछ निकालेंगे। और यहाँ देख के मुझे लगा कि बाहर धूप है, पर यहाँ तो बड़ा मज़े का मौसम है। लाइक बाहर जो है ना खिड़की से येलोइश सा नज़र आ रहा था, बट हेयर इज़ द ब्यूटीफुल वेदर। लाइक आपको ये झंडा देख के अंदाज़ा हो रहा होगा, ये जो हवा है वो बहुत अच्छी है एंड धूप बिल्कुल भी नहीं है, लाइक बिल्कुल भी नहीं है धूप। और यहाँ से जो है अपनी चीज़ उठाते हैं एंड ये जो है हमारा जो है इसको इग्नोर करें। चीज़ हमने अपनी उठा ली है एंड इसको बंद करते हैं और चलते हैं नीचे। नीचे चलने से पहले क्यों ना मैं आपको थोड़ा सा व्यू दिखा लूँ इधर जो भी कुछ हो रहा है। यानी द वेदर वॉज लाइक सरप्राइजिंगली वेरी नाइस। लुक एट दिस। अच्छा, मज़े की बात दरअसल ये है कि हमारी जो ये वाली छत है ना, ये वाली, इधर अगर हम ऊपर चढ़ें तो यहाँ से जो है मेट्रो ट्रेन नज़र आती है, बट इससे जो ऊपर चढ़ना मुझे थोड़ा सा डिफ़िकल्ट लगता है। मैं बहुत कम जो है छत पर चढ़ के जो है मैंने व्यू को एंजॉय किया। यहाँ भी चढ़ूँगी तो आप लोगों को ज़रूर दिखाऊँगी दैट मेट्रो बस अभी भी उसकी आवाज़ आ रही है पीछे से, वो भी गुजर रही है ना, तो उसकी एक साउंड होता है लाइक। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं करके जो गुजरती है ना, तो दैट साउंड हमें जो है यहाँ तक सुनाई देता है। तो मेट्रो स्टेशन इज़ वेरी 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 नियर टू आवर हाउस। चढ़ेंगे कभी, ज़रूर चढ़ेंगे, बट अभी नहीं, फिर कभी। तो अभी जो है आप छत का यही व्यू एंजॉय करें। और मैं ही बस ऊपर हूँ, आप भी ऊपर आती तो उनके साथ ज़्यादा मज़ा आता, बट वो नीचे हैं और आराम कर रही हैं। उनके साथ गपशप करने में मुझे बहुत मज़ा आता है एंड बस यही। आप लोगों ने मेरा व्लॉग देखा होगा, लाइक आप ही और मैं कन्वर्सेशन हो रही है, नेट नहीं आ रहा था ना, अब आ चुका है, अल्हम्दुलिल्लाह नेट आ चुका है। तो आप लोगों ने वो वाला व्लॉग भी ज़रूर देखना, मैंने पोस्ट किया हुआ है, आप लोग जाकर जो है चेक कर सकते हैं। अगर आपको अच्छे लगते हैं मेरे व्लॉग्स तो आप देखा करें और इजहार किया करें दैट वी लाइक योर व्लॉग्स, दैट मोटिवेट मी सो मच, इवन यू कांट इमेजिन दैट हाउ मच योर रिव्यूज़ मोटिवेट्स मी। द थिंग इज़ कि अभी मुझे वो रिव्यू नहीं मिल रहा जो मुझे चाहिए, लेकिन मैंने हिम्मत नहीं हारनी, बिकॉज लगे रहना है, लगे रहो। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। और मुझे अभी बनाने हैं व्लॉग्स, नो मैटर मुझे क्या व्यूज़ आते हैं, कितने व्यूज़ आते हैं, कितने कमेंट्स आते हैं। इवन कमेंट तो खैर आप लोगों को तो पता ही है। तो यस, अभी मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, लाइक मुझे बस व्लॉग पर कंसंट्रेट करना है, बस अपने ऊपर कंसंट्रेट करना है, व्लॉग का कंटेंट अच्छा बनाना है, और बस आप लोगों को जो है अच्छे व्लॉग्स देने हैं, और बस और कुछ नहीं। एंड दिस वॉज, ओ बारिश का तिनका गिरा मेरे ऊपर। आई थिंक ये बारिश वाला माहौल बना हुआ है, और तो मुझे लग रहा है कि बारिश होनी है आज, तो कोई मसला नहीं है ना, अच्छी बात हो जाएगी, बारिश हो ही जाए तो अच्छा है। सितंबर एक और तिनका गिरा है एंड अच्छा है क्योंकि सितंबर जो है आज आई थिंक 6-7 है, आई थिंक 7 है, आई थिंक रुके मैं आपको बताती हूँ।
आज है 8 सितंबर है और सर्दियों को आई थिंक इतना इंतज़ार नहीं करवाना चाहिए, आ जाना चाहिए अब, क्योंकि अब उनका आने का हक है। वो अपना हक अदा कर ही दे तो बेहतर है, क्योंकि अब इतना इंतज़ार नहीं होता भाई सर्दियों का। अब हम नीचे चल के बताते हैं। ये देखें 2-3 कपड़े हैं, इनको भी नीचे ले चलते हैं। हम थोड़ी बक कम करते हैं एंड लेट्स गो डाउन और जो है सीन मामा को जो है सारा बताते हैं। मामा, बारिश के तिनके गिर रहे हैं, लेकर आती हूँ भाई। मामा ने कहा है जी कपड़े उतार लाएं, तो भाई उतार लाते हैं। चलो जी। इनको पकड़ के अब जो है नीचे चलते हैं। लेट्स गो। ये ले कार को। Okay. तो जी यहाँ हमारी जो है लाइट चली गई है घर की, तो हम जो है दूसरे कमरे में जा रहे हैं, क्योंकि दूसरा कमरा थोड़ा ठंडा होता है और यहाँ यूपीएस भी बंद हो चुका है और यहाँ ये खिड़की है जिससे अच्छी थोड़ी सा ऐसे हल्की सी हवा आ रही होती है और यहाँ हम जाके बैठ चुके हैं। हाँ, बैंगन का भरता और ये रही साथ लस्सी एंड दिस कॉम्बिनेशन इज़ जस्ट लाइक ऑसम। अब हम अपना ये है दोपहर का खाना खाते हैं और आपसे फिर मिलते हैं। अच्छा, कभी-कभी मुझे खुद लगता है कि मैं ना बहुत बुरा वॉइस ओवर करती हूँ और चाहे मुझे जो लगता है कि जो विलेज वाली व्लॉगर्स हैं ना वो मुझसे ज़्यादा बेहतर अच्छा वॉइस ओवर कर लेती हैं, बट आई ट्राई माय बेस्ट और इसी वॉइस ओवर के साथ आप लोगों को गुजारा करना है। और यहाँ मैं आपको बताऊँ कि मैं रात का डिनर कर रही हूँ। डिनर तो रात का ही होता है ना, यानी डिनर कर रही हूँ और डिनर में जो है हमने मसूर चावल खाए थे। एज़ यू कैन सी ये मसूर चावल है और साथ में थोड़ी सी मैंने भिंडी भी ली थी। मसूर चावल एंड भिंडी, दैट कॉम्बिनेशन इज़ वॉज वेरी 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 नाइस। आप लोग भी ट्राई करके देखिएगा और टिल द नेक्स्ट, अल्लाह हाफ़िज़, सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग।